गाइस इस भाई साहब के बेटे का स्कूल में एक कंपटीशन होता है और जो भी बच्चा इस कंपटीशन में फर्स्ट आएगा उसको बहुत ही अच्छा गिफ्ट मिलेगा। ये सब सुनने के बाद ये भाई साहब बहुत ही ज्यादा जोश में आ जाते हैं और बनाने लगते हैं अपने बेटे के लिए कुछ ऐसी चीज जिसको देखने के बाद उसका बेटा बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएगा। और तभी ये भाई साहब बहुत ही ज्यादा मेहनत करने लगता है क्योंकि ये भाई साहब अपने बेटे को फर्स्ट लाना चाहता है। और गाइस इसकी मेहनत रंग लाएगी या नहीं कमेंट में जरूर बताना। और गाइस इसको बनाने में हमें पूरे एक दिन की मेहनत लगा दी लेकिन आपको एक सेकंड भी नहीं लगेगा वीडियो को लाइक करने में। इससे पहले ये भाई साहब पूरे आर्ट को बनाकर रेडी कर दे। उससे पहले अगर आप भी इस फ्लैग से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और गाइस आपकी क्लास का रोल नंबर क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। फाइनली गाइस हमारा आर्ट बनकर रेडी हो गया जिसको देखने के बाद इसका बेटा बहुत ही ज्यादा खुश हो गया। गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना।